पक्षियों को मार देता था। कालू कौवा एक दिन दाना लेने के लिए जंगल में निकल जाता है। ये चिड़िया के बच्चे, मुझे अपना दाना दे, नहीं तो मैं तुझे खा जाऊंगा। अरे ये क्या बदतमीजी है, मैं अपना खाना लाई हूँ, मैं तुम्हें क्यों दूँ अपना खाना। कालू कौवा गुस्से में आ जाता है और उस चिड़िया के बच्चे को मारने लगता है। तभी उसी जगह से उड़कर जा रही होती है टुनटुनी। वो देख लेती है कि उस चिड़िया के बच्चे को कालू कौवा मार रहा है। वो जल्दी से जाकर कालू को वहां से हटा देती है और टुनटुनी चिड़िया उस बच्चे को बचा लेती है और अपने दोस्त कालू से कहती है, तू कितना बदतमीज है रे कालू, तू हर पक्षी को मार देता है और तू इस बच्चे को भी मार रहा है। नहीं, मुझे अपना पेट भरने से मतलब है, अब तू मेरा दिमाग मत खा। एक दिन कालू एक पेड़ के ऊपर जाकर बैठ गया। तभी उस पेड़ से आवाज आने लगती है, बचाओ बचाओ। अरे क्या हुआ तुम्हें, तुम रो क्यों रहे हो? बेटा मेरी मदद करो, वो जो सामने पेड़ है ना, वो मेरी ही जड़ से निकला हुआ है और उसको किसी ने तीर मार दिया है, जाकर उसको निकाल दो ना। मैं क्यों निकाल दूं तीर, मैं तुम्हारा काम नहीं करूँगा। कालू कौवा बिना बोले वहां से